8,000 plus hours of teaching content online every week, 2,500 plus teachers as mentors, and a community of 6 million plus students. To understand how all of this works, we'll be talking with the VP, CEO, COO, CTO, CDO, and the man behind Physicswala itself. Physicswala is not a startup by choice, startup by chance. It happened. We never planned it, and most beautiful things in life are unplanned. Let us look at how a YouTube channel became India's favorite learning platform, Physicswala. भाई मैंने इसकी बहुत ज्यादा ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करी है. एक एक ऑनलाइन क्लास मैंने अलग सर की फिजिक्स हो गया केमिस्ट्री हो जाए इलेक्ट्रोमैग्नेट का एग्जैक्टली इलेक्ट्रोमैग्नेट आज फर्स्ट टाइम ऑफलाइन गोइंग ऑफलाइन. आल्सो देयर आर मेनी ऑफलाइन सेंटर्स अक्रॉस इंडिया. एक डिफरेंशिएशन फैक्टर उनका क्या बस यही है कि वो अफोर्डेबल प्राइसिंग है. हाउ इज दैट प्रॉफिटेबल लाइक 150 प्लस सेंटर्स एंड देन जस्ट 2000 स्टूडेंट्स कैन इट रियली बी प्रॉफिटेबल ऑन एन ऑफलाइन लेवल. विद आई रियली वांट टू लर्न अबाउट व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ पीडब्ल्यू विदाउट अलग सर. As I got down on the car, I was expecting that there will be a huge cabin, there will be a PA coming in. But what I saw was there was a cool guy who was waiting outside Vidyapeeth. So my name is Ankit Gupta. I am Chief Executing Officer for the offline business of Physicswala. He takes us inside the building, and as soon as we go inside, what we see are these modular study rooms where there is high-tech smart boards, there are cameras that record the classes so that students can access them. So that was pretty nice. But now we wanted to know more about what Vidyapeeth actually is. We don't want the students and their family to depend upon just a few of the zones in the country where there is a great coaching business or a NEET and JEE market. We want a student to study from their home as well. उसी शहर के आसपास हम आपके लिए विद्यापीठ या पाठशाला बनाएंगे जिससे आपको ऐसा ना हो कि आप घर से बहुत दूर हो. द नंबर ऑफ विद्यापीठ दैट हैव बीन ओपन 37 विद्यापीठ इन अबाउट 50 सिटीज. आई वाज प्रीटी सरप्राइज्ड इन द सेंस इट ऑल हैपेंड इन जस्ट अबाउट 1-1.5 ईयर. विद्यापीठ एंड पाठशाला कंबाइंड वी आर टीचिंग 150,000 स्टूडेंट्स ऑफलाइन. राइट या सो दिस इज वन ऑफ अ सेंटर. सर विद्यापीठ और पाठशाला में फर्क क्या है? विद्यापीठ इज 100% ऑफलाइन वेयर पाठशाला इज अ मिक्स ऑफ बोथ ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन हाइब्रिड एंड वी आर एक्सपेंडिंग इन बोथ द बिजनेसेस. इट वाज वेरी स्ट्रेंज फॉर मी हाउ आर दे प्रोवाइडिंग सच टॉप नॉच फैसिलिटीज एट सच अ मिनिमल प्राइस कंपेयर्ड टू अदर इंस्टीट्यूशंस. बच्चे समझते हैं इस बात को ऑनलाइन देख के बट पेरेंट्स को क्योंकि वो इंटरनेट से इतना वाकिफ नहीं है. So how do you make them trust and how do you market there? We ensured कि student, teacher and parent के बीच में वो connect रहे. इसीलिए हमने multiple features हम लोग लेकर आए. सबसे पहला हम लेकर आए मार्गदर्शक. एक एक teacher parents से बात करता है, physical meeting करता है और बच्चे की प्रोग्रेस के बारे में बताता है. दे प्रोवाइड पेरेंट्स विद अ सेपरेट एप्लीकेशन व्हिच हेल्प्स देम टू मॉनिटर देयर स्टूडेंट्स प्रोग्रेस एंड आई थिंक टू बिल्ड ट्रस्ट अमंग पेरेंट्स दैट इज एब्सोल्युटली नेसेसरी. सो व्हाट्स योर प्लान ऑफ एक्सपेंशन एंड हाउ आर यू प्लानिंग टू गो अबाउट इट इन द कमिंग फ्यूचर? फॉर द नेक्स्ट एकेडमिक ईयर 24-25 वी हैव अ वेरी एंबिशियस एक्सपेंशन प्लान. वी आर प्रेजेंट नाउ इन 37 सिटीज. वी विल बी एक्सपेंडिंग इनटू 26 मोर सिटीज. विद्यापीठ as a business will be present in 63 cities with multiple buildings. From 1,25,000 students currently, they want to go to about 2.5 lakh students. So they essentially want to open more and more Vidyapeeths. So now we are heading to the main office of Physicswala, which is in Noida. Going to see where it all started, the online world and how the billion dollar company actually works. In the head office, there are 3 floors PW has. So there's first floor, fourth floor and 8th floor. We were called by the person who was handling us directly on the 8th floor. There was a dedicated lift for Physicswala, of course, and the outside looks very normal. Then we open this one door once we have done the entry. There are these several play buttons. This is Alak Pandey's first ever golden play button and all those silver and golden play buttons from all the YouTube channels. I was very grateful for Masters Union, specifically Swati Ganeti and Pratham Mittal. So I wanted to thank them. So, original play button, 6 golden play button and 18 silver play buttons. From those play buttons, I finally had to take my mind off and then I walk into the tech and product department of the PW office basically. Our second interaction was with
the vice president of product, which was Yogesh Shukla. We have built products to digitally engage students while they are in the classrooms. Offline ki jab baat kar rahe ho, to Dangal as a product we introduced for quizzing. That is basically teacher is creating a quiz. Students can attempt from their device, and then all the leaderboard, how many students have joined, everything appears on the big screen. People are pretty used to watching reels. So for that, we introduced quick learning in our application, wherein within a minute they can learn a concept or get motivated. So this is for all different CVT, JEE, NEET, ye sab ke liye aapne inculcate kar diya. Motivation sab ke liye common hai, but jo learning hai, wo sab ke liye according to their exam. You will have these Instagram reels kind of a feature on the app, but you are seeing these short study bits. So you can revise a whole concept in just a minute. I mean, how cool is that? Jaise sir, what happens is, jaise ab tech jab bolte hai and ek startup bolte hai, so two things that come to mind is overworking, stress. But how does physics wala approach that, you as the head of that product team? If work is happening in a haphazard manner, priorities are not defined, then in that case workload zyada ho jata hai. But agar apni priorities define rehti hai na, kya kaam karna hai, kya kaam nahi karna hai, to probably workload pehle level pe to wahi pe manage ho gaya ki when you learn to say no to lot many things and lot many ideas, brilliant ideas from team. So we say no, like we do not have that kind of capacity or bandwidth to pick all of those ideas. And then when we pick something up, like a rank predictor, so that students can, before the result, students have given their exam and they have to predict their rank, if we have to build a product for that. So then in that case, certain things are time bound. So wahan pe team has been really very supportive, and jab bhi stretch karne ki zarurat padi hai, to team ne stretch kiya hai. As I told pehle ki teen floor hai physics wala ke, first, fourth and eighth. So eighth was all about creatives and tech. So then from eighth floor, we take a lift, go down to the fourth floor. It was now time for us to meet the CEO, that's the chief operating officer. This guy is handling the whole operations, hiring and so many things of this entire organization. So I was pretty excited to know him. Gopal sir and we three go inside the room. We sit, and as soon as we sit, he's such a funny and a humorous guy. What he does is he takes his hand inside the pocket. बादाम खाओ बढ़िया माफ चलता इससे है और क्या I mean, I loved the humor of this guy. We move on and he starts telling us about the company. I mean, our questions revolve all around how he was able to scale this company at such a huge pace. मैंने ज्वाइन किया था अराउंड अप्रैल 21 में, आज से ढाई साल पहले अराउंड. तो उस टाइम अराउंड 40-50 लोग की अपनी टीम थी टोटल. तो उस टाइम पे द नीड ऑफ द आवर वाज I had to set up the whole operations of online business. अब generally operations चलता कैसे भाई? Operations में of course the whole game is of people. हर बंदा काम करना चाहता है. Company की जिम्मेदारी होती है कि हम उनको सही structure में डाल लें, उनको सही responsibilities समझाएं. तो game क्या है भाई? आप सही structure create करते हो, उस structure में सही लोगों को place करते हो, right? Then you brief them about their roles and responsibilities properly कि भाई आपको ये काम करना है, ऐसे ऐसे करना है. ठीक है, दिस इज व्हाट वी कॉल SOPs. ठीक है, जनरली कंपनीज व्हेन दे गेट कैश रिच ना, तो वो क्या करते हैं, वो टॉप टू बॉटम हायरिंग स्टार्ट करते हैं. पहले एक वीपी हायर करते हैं, फिर एक डायरेक्टर हायर करते हैं, फिर एसोसिएट डायरेक्टर हायर करते हैं, फिर एक जनरल मैनेजर हायर करते हैं, है ना, इस तरीके से जाते हैं. तो 21 में मेरा प्रतीक का डिस्कशन हुआ, बोला इसको ऐसा नहीं करेंगे, हम उल्टा करेंगे, हम पहले बॉटम बिल्ड करेंगे. ठीक है, अब क्या था, बॉटम था पूरा और मैं था और सीधा हमारी डायरेक्ट टीम थी. ठीक है, अब उससे क्या हो रहा था भाई, उससे बहुत सारे फायदे होते हैं. पहला फायदा, तुम्हारा एग्जीक्यूशन बहुत अच्छा होता है क्योंकि कम्युनिकेशन से सीधा तुम उनके साथ बात कर रहे हो. एक चीज़ और होती है, जो हमारे टीम मेंबर्स हैं उनको ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज मिलती है क्योंकि उनके सामने पूरा पिरामिड खाली पड़ा है, दे कैन ऑलवेज ग्रो अप, राइट? तो उनका भी फायदा है, हमारा भी फायदा है. फॉर एनी अदर स्टार्टअप, व्हेन दे गेट द इनिशियल फंडिंग एंड नाउ दे हैव टू हायर पीपल, दे ब्रिंग पीपल फ्रॉम बिग MNCs, बिग टेक कंपनीज, बट व्हाट ही डिड वाज, ही वाज लाइक, एट द टॉप आई डोंट वांट सच नेम्स just because of their background, he made sure that the bottom line, the base of the company is strong. Training programs बहुत companies provide कर रही है, but एक जो मैंने throughout यहाँ देखा है, एक बहुत ही family culture है यहाँ पे. तो ऐसा ये आप क्या अपनी training में ऐसा inculcate करते हो जिस वजह से इतना friendly culture बनता है? Okay, आप लोग अभी अपन को मिले 15-20 मिनट हुए शायद, है ना? हाँ, आपको क्या लग रहा है, मैं कॉर्पोरेट टाइप का, मेरा लीडरशिप का वो आ रहा है परसोना या कैसा आ रहा है? बोला बस एब्सोल्युटली यही है, बस यही रीज़न है, दैट इज़ ऑल इट इज़. हम लोग कभी कॉर्पोरेट में बनना वैसा, हाँ, वो वाला नेचर कभी था नहीं, राइट? तो जैसे हम लोग बने वैसे हमारे टीम मेंबर बने, वैसे वो लोग बने. तो हम लोग यार सबको अपना टीम मेंबर ही, फैमिली मेंबर ही मान के काम करते हैं. आधी कंपनी के लोग तो मुझे भैया ही बोलते हैं. आई कैन नॉट बी एट ऑल द लेवल्स, राइट? अब कंपनी में 10,000 लोग हैं,
तो 10,000 लोग से तो मैं बात कर नहीं सकता हूँ, तो फिर क्या करोगे? अब तो बीच में आपके मिडिल मैनेजमेंट आ चुका है, राइट? देन इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप जो मिडिल मैनेजमेंट हायर कर रहे हो वो भी आपके टाइप का थॉट प्रोसेस रखता हो, है ना? इसको कॉर्पोरेट टर्म्स में बोलता है कल्चरल फिट। जैसे आप बोले कि एक सेम कल्चर सेम माइंडसेट के आदमी को लिया हुआ फायदा होता है, लेकिन अगर आपको नहीं लगता कि ज़्यादा डाइवर्स कल्चर होगा तो एक सेम प्रॉब्लम का हमें डिफरेंट परसेप्शन देखने को मिलेगा? नहीं यार, तो आप एक्चुअली कल्चर को अंडरस्टैंड नहीं कर पाए ढंग से। कल्चर के वैसे बहुत डिफरेंट प्रकार हो सकते हैं, डिफरेंट टाइप हो सकते हैं, राइट? एक कल्चर वो भी कि राजस्थानी कल्चर, मराठी कल्चर, दैट इज नॉट व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, है ना? दैट कल्चर व्हाट वी आर रेफरिंग हियर, है ना, यू कैन कॉल दैट ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर, जो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस को इम्पैक्ट करता हो। ये तो पता है आपको कि अमेजोन कस्टमर फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है, कस्टमर के लिए बहुत, है ना? बिल्कुल। हाँ, अब आप जब उनके 14 लीडरशिप प्रिंसिपल पढ़ोगे तो पहला प्रिंसिपल उनका है कस्टमर ऑब्सेशन एंड नॉन नेगोशिएशन, नॉन नेगोशिएबल है वो कस्टमर ऑब्सेशन वाला पॉइंट उनके लिए, ठीक है? तो अब लगते उनका ये थॉट प्रोसेस था कि यार मुझे अपनी टीम में ऐसे डालूंगा मैं कस्टमर ऑब्सेशन, तो यू क्रिएट दोज वैल्यूज, यू क्रिएट दोज प्रिंसिपल्स, है ना? वॉट एवर यू डू इन योर एक्शंस ऑल्सो यू डिस्प्ले दैट कस्टमर इज फर्स्ट। कल्चर की हम बात कर रहे हैं कि हमारी थॉट प्रोसेस जो है, जिस तरीके से हम कंपनी को आगे ले जाना चाहते हैं, जो हमारा वैल्यू सिस्टम है वो क्या है। हमारा भी एक सबसे बड़ा प्रिंसिपल है कि भाई स्टूडेंट फर्स्ट, है ना? हाँ, आपको शायद पूरी ऑर्गेनाइजेशन जब आप घूमोगे कोई कस्टमर वर्ड सुनने को नहीं मिलेगा, यूजर वर्ड सुनने को नहीं मिलेगा, हम बच्चा ही बोलते हैं भाई, है ना? अपने बच्चे हैं, अपने स्टूडेंट हैं। दूसरा कल्चर आपको मिलेगा यहाँ पे जब आप लोगों से बात करोगे, ये ओपननेस, राइट? तो ये हमारी वैल्यू है, ये हमारा, दिस इज वॉट इज द कल्चर वी आर टॉकिंग अबाउट। नाउ जब आप बोलते हो कि भाई लोगों के माइंडसेट्स अलग अलग है, तो ऑफकोर्स दिस इज द पावर, ये तो आपकी कैपेबिलिटी है, तो हम चाहते हैं कि जब लोग आए तो डिफरेंट माइंडसेट्स के आए। बट देन अगर वो बंदा लेट्स से हमारे इस कल्चर में फिट नहीं होता कि नहीं, और उसके लिए स्टूडेंट इज नॉट प्रायोरिटी, देन पॉसिबली ही माइट नॉट बी फिट फॉर अस। एवरीथिंग इज अबाउट द स्टूडेंट्स, फर्स्टली स्टूडेंट्स एंड देन एनीथिंग एल्स। एनी प्रोडक्ट दैट इज बीइंग डेवलप्ड, क्या ये बच्चे को अच्छा लगेगा, स्टूडेंट को अच्छा लगेगा कि नहीं? अच्छा, और क्लासेस स्टूडेंट इस फीस को अफोर्ड कर पाएगा कि नहीं, स्टूडेंट्स को देख के मजा आएगा कि नहीं, इट्स ऑल अबाउट दैट। मुझे पर्सनली लगा कि यार PW से अच्छे टीम मेंबर्स शायद मैंने कहीं नहीं देखे। मैं ऑफकोर्स 3-4 ऑर्गेनाइजेशन पहले काम किया, बट जितना एनर्जी, जितना एंथुजियाज्म, जितने ब्रिलियंट हमारे यहाँ पे टीम मेंबर्स है, उतना मुश्किल है मिलना। ही वॉज जस्ट सो हॉस्पिटेबल, ही वॉज जस्ट सो फ्रेंडली। आई डोंट नो हाउ द हाफ एन आवर फ्लू इन, इट वाज जस्ट फिल्ड विद ह्यूमर्स एंड आई गॉट टू लर्न अ लॉट फ्रॉम गोपाल शर्मा सर। अब नाउ दैट वी आर गोइंग, हम लोगों को आप कुछ एक कुछ लास्ट पॉइंटर देना चाहते हो क्या, आप बताना चाहेंगे आप? यार देखो, वैसे अगर तुम्हें प्रोफेशनल लाइफ का चाहिए, है ना, तब तो फिर देन मतलब यू नीड टू हैव वन थिंग इन योर माइंड, यू आर नॉट परफेक्ट, बट यू कैन ऑलवेज बिकम वन, यू कैन ऑलवेज बिकम बेटर वर्जन ऑफ यूर सेल्फ, है ना? जिस दिन तुम्हारे दिमाग में ये आ गया, ठीक है, कि भाई मैं जो आज हूँ, है ना, ऑफकोर्स मुझे गम नहीं है इस बात का कि आज मैं जहाँ हूँ, मुझे ये भी अच्छा फील होता है, ठीक है, बट देन आई कैन बिकम बेटर। इफ़ आई एम ए लीडर, आई कैन बिकम अ बेटर लीडर। इफ आई एम ए कोडर, आई कैन बिकम अ बेटर कोडर। देर इज ऑलवेज स्पेस, है ना? एंड अगेन, नॉट दिस ईगो कि आई एम द बेस्ट, देर इज नथिंग लाइक बेस्ट। ये प्रोफेशनल लाइफ के लिए एडवाइस है, ठीक है? पर्सनल लाइफ के लिए जिंदगी के आनंद लो भाई, जितने आनंद ले सकते हो जिंदगी आनंद लो, नहीं तो फिर जिंदगी तुम्हारे आनंद लेगी। जीवन बहुत बढ़िया चीज़ है यार, कॉलेज लाइफ है, कॉलेज के मजे लो, कॉलेज के बाहर जब जाओ मजे से जियो यार, बहुत कुछ है करने के लिए लाइफ में। सो नाउ वी गो ऑन, मीट रोहित गुप्ता सर। ही इज द चीफ एकेडमिक ऑफिसर ऑफ फिजिक्स वाला। सो ही वाज अ प्रीटी इंपॉर्टेंट पर्सन इन टर्म्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग हाउ द फ्रंट एंड ऑफ द बिजनेस वर्क्स। आई वाजंट श्योर हु दिस पर्सन वॉज, रोहित गुप्ता, बट नाउ रोहित सर वॉक्स इन, आई सी हिम एंड आई गो बैक टू माई 12th क्लास, आई यूज टू स्टडी फ्रॉम हिम। सो ही केम इन वॉक, सर मैंने आपको देखा है, सर मैंने आपसे पढ़ा है, दैट ऑल दोज थिंग्स आई स्टार्टेड टेलिंग हिम। इज लाइक रुक जाओ अभी रुक जाओ भाई, आराम से बात करता है, इज वेरी एक्साइटेड इन दोज टर्म्स। माई फर्स्ट क्वेश्चन टू हिम वॉज, सर वॉट एग्जैक्टली इज अ चीफ अकेडमिक ऑफिसर, वट इज योर रोल एंड वॉट आर यू रिस्पॉन्सिबल फॉर? आई बेसिकली मैनेज द अकेडमिक्स बोथ ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। मेजरली अभी करंटली अगर मैं बात करूँ तो करंटली मेरा रोल विद्यापीठ की तरफ है, इस जहाँ पे अभी हम खड़े हैं। हाउ मेनी स्टूडियोज डज दिस प्लेस हैव? सो वी हैव मैनी मैनी स्टूडियोज, दिस इज जस्ट लाइक वन सेंटर वेयर वी हैव अराउंड 40+ स्टूडियोज एंड वी हैव मोर सच सेंटर। वी हैव सेंटर्स इन कोटा, वी हैव सेंटर्स इन इंदौर। Many studios are being installed in the faculty premises as well. Let me show you one of the studios. So this is how a studio looks like. This is like for soundproofing. ये हमारा स्मार्ट बोर्ड रहता है जिसपे फैकल्टीज जो है वो पढ़ाते हैं एंड इस पर उनकी PPTs जो है वो रन करती हैं। और सर जो लाइव सेशन जो होता है तो चैट्स यहाँ पे चैट सारी हम यहाँ देखते हैं। बिल्कुल, सर हमें हमसे बात कर रहे थे थ्रू दिस पर, डेफिनेटली तो वो अपना भी देख सकते हैं कि उनका क्या चल रहा है, साथ में उनके यहाँ पे चैट चलती हैं। दिस इज द OBS सेटअप एंड दिस इज द एडिटिंग पार्ट। यस,
सो वन पर्सन सिट्स हेयर दैट कभी भी माइक में कुछ प्रॉब्लम है, किसी भी चीज़ में इशूज़ हैं, राइट? सो वन पर्सन सिट्स हेयर एंड मॉनिटर द कम्प्लीट क्लास, कोई इशू नहीं होना चाहिए क्लास के अंदर. द टीचर इज टीचिंग लाइव to so many audience, and if one thing goes wrong, I think it is very beneficial for a technical person to handle that matter. And sir, how frequently are these studios in use? That will give us a rough idea about how many classes run in one particular day in physics wala. आपके पास लगभग 40 plus studios हमारे पास हैं. एंड आप ये मान के चले कि एक दिन में एक स्टूडियो पे कम से कम 4 से 5 लेक्चर्स रिकॉर्ड होते होंगे. और एक लेक्चर कम से कम डेढ़ घंटे का लेक्चर आपका रहता है. इफ अ लेक्चर इज ऑफ 1.5 आवर्स, देयर आर 4 to 5 लेक्चर्स दैट आर बीइंग शॉट एवरी डे इन वन स्टूडियोज, एंड इन दैट ब्लॉक इटसेल्फ देयर आर 45 स्टूडियोज. So you guys can understand that at what level physics wala has to work to cater to his audience. Also sir, physics wala provides many more class materials, so how do you ensure that these materials are all error free? So content is the integral part of their studies, right? And content ke liye hamare paas ek puri R&D team hai. So 200 educators are right now working on the modules, test papers and everything. Hamare module ke har ek question ka video solution available hai, and we have installed QR codes in every faculty room. Teacher can scan and report the error. So we continuously gather all the errors which were being reported on the ground, and in the next iteration those are removed. Can you tell us what goes behind the hiring process? How do you bring in the top notch faculty and teachers jo actually PW ko PW bana rahe hai? Good teachers is a challenge, right? But hum ek jo cheez extensively karte hain, that is the faculty training programs. We are going into IITs, we are going into NITs, you know. So we have to basically generate lots of good faculties. EdTech industry, इसपे लोग एक दूसरे से बेंकर होते हैं कि यहाँ से टीचर्स यहाँ लेके जा रहे हैं, वो लेके जा रहे हैं. Actually that's true or not? आप प्रॉपर अपनी एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन को नोटिस पीरियड सर्व करिए, एंड देन यू गो एंड यू ज्वाइन एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन. अनएथिकल वे इज यू आर इन द मिडल ऑफ द सेशन, सडनली सम पर्सन कम्स एंड सम पर्सन ऑर्गेनाइजेशन कम्स एंड दे से वट एवर यू आर गेटिंग विल गिव यू डबल, बट यू हैव टू कम राइट नाउ एंड मेक श्योर कि आपके बच्चे भी आए. So PW doesn't promote that, right? But there should be ethical ways and ethical practices should be followed. From a business aspect, the controversy we talked about, how much do you think that this controversy affect the business? There is a momentarily problem with the academics of the students. So we don't want ki sab cheeze ho, but hoti hai. So we are big enough and we cover all the impacts that is there. If we start doing it, then there will be impact on us, right? So we are not doing it. We are keeping things ethical. That's why I don't think that there is going to be any impact on PW. प्रतीक सर ने एक पोस्ट डाली थी और मैंने अप्लाई किया, 12:30 बजे कॉल भी आ गया. मैंने कहा वाह, या तो मैं बहुत अच्छा हूँ या तो वो बंदा वेला. बाकी लोग क्या कहते हैं ना, बाहर से दिखाते हैं पूरा तामझाम, है ना, और अंदर फिर वो डेड डिलीवरी आपका रिटेंशन गिराएगी और वो रिटेंशन फिर आपकी माउथ पब्लिसिटी को गिराएगी. कि जो लोग सच में एजुकेशन सिस्टम के लिए काम करना चाहते हैं ना, दे डोंट नो हाउ टू सेल देमसेल्फ. हमारा यूथ तो इस वीडियो के अंदर देखेगा कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, उसके नीचे क्या मैं नेगेटिव कमेंट लिख सकता हूँ कि मुझे और सारे लाइक मिल जाए और मेरा कमेंट ऊपर चला जाए. फिजिक्स वाला अलोन कैन नॉट सॉल्व इंडियन एजुकेशन सिस्टम एंड इट शुड नॉट सॉल्व. अगर कर ले गया, बहुत बड़ी दिक्कत है ये भी.